एक कोरियो का स्मार्ट टीवी है, नॉर्मल टीवी है। इसमें प्रॉब्लम था, ये देखिए मॉडल नंबर TP-RTD 8503। इसमें प्रॉब्लम था, इसका साउंड बहुत कम आ रहा था। मैंने ये रिप्लेस किया बट ये सक्सेस नहीं हुआ। फिर ये देखा मैं ओवर हीट हो रहा था। देखिए इसको मैंने सिर्फ रिप्लेस किया हूँ और ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। देखिए इसको भी हम ऑन करते हैं। देखिए ये ऑन भी हो रहा है फर्स्ट क्लास। इसमें ऑडियो तो लगा नहीं सकते, नहीं तो कॉपीराइट आ जाएगा। तो देखिए इसका मॉडल नंबर है, कोरियो का 32 इंची है, KLE32DLVH5।